तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ, देखते हैं आज मैंने क्या मंगाया है। तो आज ये पार्सल मेरे पास डिलीवर हुआ है। तो चलिए मैं दिखाती हूँ आपको कि मैंने क्या ऑर्डर किया है। दोस्तों यहाँ मैंने मंगाया है सटन की वेबसाइट से सटन बाय जीएससी ग्लो स्किन सीरम नियासिनामाइड विटामिन सी कोकोआ बटर ऑरेंज एक्सट्रैक्ट टर्मरिक एक्सट्रैक्ट के साथ में दोस्तों आता है। तो मैंने सोचा आज इसको ट्राई करती हूँ और देखती हूँ इसका रिजल्ट कैसा है, क्या ये सच में प्रोडक्ट ग्लो देता है या नहीं देता है। अगर जानना है आपको इसका ऑनेस्ट रिव्यू तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। जल्द ही मैं इसका रिव्यू आपके साथ में ज़रूर शेयर करूँगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।